दोस्त के बारे में आपका क्या ओपिनियन है? मुझे जहाँ तक पता है ये ऑपरेशन मैंने सुना है कि आपके अंदर भी चल रहा है। तो क्या मैं पूछ सकती हूँ कि कोई स्पेशल रीजन है? क्या मुझे इंटरव्यू मिल जाएगा? आप गलत समझ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जब आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाती तो डील करने में आसानी होगी। तो मैं शांति से बात कीजिए। चलिए। मेरे पर काफी चल लेकिन हैंडसम यस मेरा जैसा यस क्या कर रहे हैं? समस्या हल करने के लिए क्या ये रास्ता है? मैंने बात ठीक है क्या चाहिए? मैंने बाहर वो लोग नहीं आएंगे तो तुम्हें कोई प्रॉब्लम है? नॉट एट ऑल। बजरी सभी कलर के आ गए हैं। कॉकटेल आप देख चुके हैं। जब लोग तुम्हारी बात नहीं मानते तो तुम्हें मान लेते हो। ऐसा नहीं है एक्चुअली। ओके कोच आई विल सेटल एवरीथिंग। इंडस्ट्रीज के मामले में जो भी इशू आ रहे हैं मैं उनको सेटल कर दूंगा। ओके अरे की आवाज काफी कम लग रहा है। हाँ सर आपको पूछना है क्या? क्या पूछना था? शालिनी को क्यों मार दिया? शालिनी शालिनी कौन है? जिस शालिनी को मारा उसके बारे में नहीं पता। नहीं पता? वैशाली हाँ क्या तुम जानती हो शालिनी कौन है? शालिनी शालिनी कौन है मुझे कैसे पता होगा? आज से कैसे दिन पहले मैंने की जानकारी कर दिया था। मुझसे जबरदस्त किया मैंने एक अच्छी न्यूज़ चलाई। उस ऑपरेशन में दूसरे करने की बुलाई थी। कुछ याद है? कॉकटेल देख लो आप, बजरी देख लो, सब कलर की, सब बहुत बढ़िया साइज के। देखो हुआ देखो खिला पर नहीं थे ठीक है इसके पास उसको नहीं करती एक और डॉक्टर की उसको शूट आउट हुआ है देखो खिला पर नहीं थे देखो इसके पास हॉस्पिटल Everything was planned. Do you know that? आगे ये सब करके Gracias.